अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बलूचिस्तान में सैलाब की सूरत हाल इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो वहीं पर इस वीडियो ने सबको हैरान कर दिया। दोस्तों, इस शख्स ने इंसानियत की एक आला मिसाल कायम कर दी है, क्योंकि सैलाब में फंसे हुए एक बूढ़े शख्स की इसने जान बचाई। दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों ने अपनी राय का इज़हार कमेंट्स बॉक्स में लाजमी करना है। वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल ट्रेनिंग नसीम को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। शुक्रिया।